नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र वर्मा आपके अपने चैनल एलडीजे प्रोडक्शन की तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। एंटरटेनमेंट के साथ साथ मैं आपको जनहित में कुछ ऐसी विशेष बातों का आपके सामने जिक्र करूंगा जिसका आपके जीवन में महत्वपूर्ण योगदान है। आज एक विशेष जड़ी बूटी जिसको औषधीय क्षेत्र के अंदर कालाबासे के नाम से जाना जाता है, जिसका फोटो आपके सामने है। आप सभी जानते हैं कि कालाबासा इतनी महत्वपूर्ण औषधि है कि ये खांसी व दमे की अचूक दवा है। ये देखिए, इसकी पहचान ये है कि ये छोटे छोटे पत्ते होते हैं और इसके ऊपर ये छोटे छोटे सफ़ेद कलर के कांटे दिखाई देते हैं। ये पौधा मुख्यतः रेतीले क्षेत्रों के अंदर ज़्यादा पाया जाता है। इन दिनों सर्दियों का मौसम चल रहा है, बच्चे और बूढ़ों को खासकर खांसी की बीमारी आजकल बनी रहती है। आप मार्केट से बहुत सी दवाइयाँ लेकर आएंगे, लेकिन पता चलता है कि उसका कोई भी असर खांसी के लिए नहीं हो रहा है। लेकिन आप जानकर ये हैरान होंगे कि हमारे वेदों में भी काले बासे का जिक्र है। इसकी ये छोटी सी पत्ती खांसी की अचूक दवा है। इसका प्रयोग आप इसके 10 से 15 पत्ते घर पे लेके जाएं और तवे के ऊपर भूनकर इसकी राख बना लें। उसके बाद देसी शहद के अंदर मिलाकर सुबह शाम थोड़ा थोड़ा इसको ग्रहण करें। आप पाएंगे कि पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। ऐसी औषधियाँ हर जगह नहीं पाई जाती। जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेतीले क्षेत्रों में पाया जाने वाला एक पौधा है और उसकी पहचान यही है कि इसके छोटे छोटे पत्तों के साथ साथ इसको सफ़ेद कांटे पाए जाते हैं, जिसका नाम काला बासा है। मेरी आपसे विनती है कि अंग्रेजी दवाइयों की अपेक्षा इन देसी दवाइयों को महत्व दें, जो कि आपके पैसों की बचत के साथ साथ आपके स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। इसका एक और सबसे महत्वपूर्ण योगदान यह है कि यह वीर्यवर्धक भी बताया जाता है। शाम को खाना खाने के बाद शहद में इसकी राख थोड़ी सी मिलाकर चाटने से आपका खाया पिया हुआ जो भी आपने शाम को खाया पिया वो बहुत ही जल्द पच जाता है और ये हमारे खाने से महत्वपूर्ण घटकों को बाहर निकालकर उनको वीर्य के अंदर तब्दील कर देता है। ये गोहाना क्षेत्र के अंदर जींद रोड पे श्री सत्यनारायण जी के मंदिर में इस प्रकार का पौधा जहाँ पे मेरे को ये मिला, इसके विषय में मैंने अध्ययन किया। पाया गया कि ये औषधीय क्षेत्र की बहुत ही अचूक दवा है। दोस्तों, मेरा आपसे निवेदन है कि इस प्रकार की औषधियों को बहुत ही सहेज कर रखें, क्योंकि ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक हैं। धन्यवाद।